छत्तीसगढ़ का चित्रकूट जलप्रपात बस्तर की सबसे प्रमुख आकर्षक स्थलों में से एक। यहाँ आप देख सकते हैं बस्तर की जीवनदायिनी इंद्रावती नदी। इसकी अनूठी चित्रकारी को, इंद्रावती की बल खाती जलधाराओं को पूरी गर्जना के साथ, पूरे वेग के साथ आप देख सकते हैं। तो पहला धुआं उठता हुआ चट्टानों से टकराकर जिस तरह से इंद्रावती अपने सौंदर्य को बिखेरती है, वह दृश्य आप मानसून काल में बहुत ही बेहतर ढंग से देख सकते हैं। ऐसे नज़ारे जिन्हें आप कभी नहीं भूल सकते।